हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। जय स्वामीनारायण ऑल ऑफ यू। वेलकम टू क्लास 3 इन आत्मीय ग्रीन स्कूल। माय नेम इज प्राजक्ता एंड आई एम योर मैथ्स टीचर। सो नाउ लेट्स वी विल स्टार्ट लेसन नंबर 8 फ्रैक्शन। बट बिफोर स्टार्टिंग आवर टुडेस टॉपिक, फर्स्ट वी विल सी व्हाट यू हैड लर्न आवर लास्ट क्लासेस। सो नाउ ऑल ऑफ यू लुक एट इन योर टेक्स्ट बुक। सो फर्स्ट वी विल सी व्हाट यू हैड लर्न आवर लास्ट क्लासेस। So what you had learned our last class? First you had learned about the half. Half means when something is divided into the two equal parts is called half. Then quarter. What is the quarter? When something is divided into the equally four parts. When something is divided into the equally four parts. From the four parts, one part we are shaded. So one part is called quarter. We will read by this is 1/4. Write by 1/4. Then after we had learned the 1/8 means when something is divided into the equally 8 parts. From the 8 parts, one part we had taken, otherwise we had shaded. So here fraction is coming 1/8. Then we had divided into the equally 8 parts. From the 8 parts, 2 parts is shaded, so fraction is coming 2/8. 3 parts is shaded, so fraction is coming 3/8. 4 parts is shaded, so fraction is coming 4/8. Then after we had learned the some other fraction. So in this topic we had learned. Now look at here, this is the one circle. That circle is divided into the equally 3 parts. From the 3 parts, 1 part is shaded, so fraction is coming 1/3. Total numbers of how many parts? 3 parts. From the 3 parts, 1 part is shaded, so fraction is coming 1/3. Then after we had learned the this 1/6 means that circle is divided into the equally 6 parts. From the 6 parts, 1 part is the shaded, so fraction is coming 1/6. Then next we had learned, now look at here, that circle is divided into the equally 5 parts. From the 5 parts, 1 part is shaded, so fraction is coming 1/5. 2 parts is shaded, so fraction is coming 2/5. And 3 parts is shaded, so fraction is coming 3/5. When something is divided into the equally 7 parts, and from the 7 parts, 1 part is shaded, so fraction is coming 1/7. 2 parts shaded, so fraction is coming 2/7. 9 parts, when we are divided equally 9 parts, from the 9 parts, we are 1 part shaded, so fraction is coming 1/9. Then after we had learned the numerator and denominator. 4 divided by 11. 4 divided by 11. From the 4 divided by 11, 4 is the numerator and 11 is the denominator. We are writing in the numerator is the whichever and how many parts we are taken and shaded. From the 11 parts, first we are divide one things into the 11 parts. From the 11 parts, we are shaded 4 parts, otherwise 4 parts we had taken. So this is writing in the numerator, and in the denominator we are writing how many parts is divided into the wholes. So 11 is the denominator and 4 is the numerator. Then after we had exercise 8.5, then after we had learned the fraction in the given length. Here I have given some length. Now this length from A to B, that A to B we are divided into the equally 4 parts. From the 4 parts, 1 part is the shaded, that shaded part is given the name AC. What giving name? AC. So total numbers of how many parts? Total numbers of AB, 4 parts. From the AB we are shaded 1 part AC. So AC equal to 1 and AB equal to 4. So AC divided by AB. AC, whichever the parts we are shaded, that writing in the upside, and how many parts we are whole, that writing the downside. So 1 divided by 4 is the fraction. Then after we had learned the fraction wall. So in the fraction wall we had learned the when the denominator is increased. When the denominator is increased, the number becomes small. Suppose we are comparing two numbers. How many number? Two number. 1 divided by 3 and 1 divided by 2. Here have a two number. When we are comparing the two numbers, that denominator are the different.
Look at here, 1 divided by 3 and 1 divided by 2. In that both number, denominator are the different. First denominator is the 3 and second denominator is the 2. So, in this case, when the denominator is the different, in this case, whichever the number is the small, that number is the great number. जब क्या होता है, जब denominator दोनों का, जैसे यहाँ पे 1 divided by 3 और 1 divided by 2 है, जैसे जैसे denominator बढ़ता जाता है, वैसे वैसे वो numbers कैसे हो जाता है, small हो जाता है. So, 1 divided by 3 और 1 divided by 2 में, इस वे क्या है, 1 divided by 3 ये less है 1 divided by 2 से, क्योंकि इसका denominator क्या है, बड़ा है इससे. But, क्या होता है, अगर दोन, but, जब हम normally less than और greater than का sign लगाते हैं, तो क्या करते हैं, 3 is greater than 2 है, क्योंकि ये जो 3 है, ये क्या है, बड़ा है, sorry, 3 ये बड़ा है 2 से. लेकिन जब हम fraction form में लिखते हैं, उस समय क्या होता है, जो भी denominator का बड़ा number है, वो number कैसे हो जाता है, small होता है. But when the denominator is same, जब क्या होता है, denominator सेम होता है, उस समय क्या होता है, जो भी greater number है, वो ही हमारा क्या होता है, greater number होता है. Then exercise 8.7, that also we had done. Then fraction of the collection, these also we had done in our last class. So now look at here, हमने क्या किया था, 1/3 of the 12. Now here I have a 12 balls. ये जो 12 balls थे, उसको हमें 1/3 में convert करना था. मतलब ये जो 12 balls थे, उसको हमें 3 parts में divide करना था. उस समय हम क्या करते हैं, जब हमें 3 parts में divide करना है, तो हम क्या करेंगे, 12 को directly 3 के साथ divide करेंगे. अगर हम 12 को 3 के साथ divide करेंगे, तो क्या आएगा हमारा answer, 4. मतलब each group में हमें क्या करना है, 1/3 part करना है. मतलब ये जो 12 balls है, उसके हमें 3 parts में divide करना है. तो जब हमने 3 parts में divide किया है, तो 1 parts में कितने balls आ गए, 4 balls आ गए. तो ये fraction of the collection. Then after we had learned the addition of the like fraction. Like fraction means क्या होता है, जिसका denominator same होता है, उसको हम बोलते हैं like fraction. यहाँ पे 1 divided by 7 है और 4 divided by 7 है, दोनों का denominator कैसा है, same है. मतलब ये कौन से है, like fraction है. जब like fraction में number होते हैं, तब क्या करना पड़ता है हमें, हम क्या करते हैं, addition करते समय जो भी numerator में number है, उसको add करते हैं. मतलब यहाँ पे 1 और 4 है, उसको add कर देंगे, और दोनों का denominator same है, तो 7 है यहाँ पे हमने लिख दिया है, ये दोनों को add कर देंगे, 1 + 4, 5 और 7 as it is denominator में हम लिख देंगे. तो ये हो गया है addition. When to add two fraction with the same denominator, add the numerator and denominator remain the same. दोनों का denominator अगर same है, तो जो भी numerator में numbers होते हैं, उसके हम क्या करते हैं, addition करते हैं. So this we had done our last class. Now our today's topic is fraction, subtraction of like fraction. हमने addition last में पढ़ा था, अभी क्या करना है, subtraction करना है. जैसे addition है, वैसे ही subtraction है. ये भी अगर like fraction है, मतलब दोनों का denominator same होता है उस समय. Same क्या है, addition जैसा ही है, सिर्फ addition की जगह पे क्या आएगा, minus का sign आएगा, ठीक है. So first all of you look at in mathematics lab activity 7. Take a slab of chocolate or a fraction strip divided into the 5 equal parts. देखो एक chocolate है, उसके कितने parts की है, 1, 2, 3, 4, 5. तो ये क्या हो जाएगा fraction, 5 divided by 5 हो जाएगा, क्योंकि total numbers of कितने parts है, 5 में से 5 parts है. Give two of the parts that 2/5 of the one friend. मतलब ये जो 5 parts है, उसमें से 2 parts आपको किसके देने हैं, आपके friend को देने हैं. Third part is, अभी
यहाँ से टू चले गए तो कितने बच गए, थ्री बच गए, कितने हो गए रिमेनिंग थ्री। फाइव में से टू हमने एक फ्रेंड को दे दिए तो अभी कितने बच गए, थ्री बच गए। रिमेनिंग कितना पार्ट से, थ्री डिवाइडेड बाय फाइव रिमेनिंग पार्ट से। ओके, देयरफॉर फाइव डिवाइडेड बाय फाइव माइनस टू डिवाइडेड बाय फाइव। देखो हमने क्या किया है, फाइव में से टू को निकाला है तो हमारा आंसर कितना आ गया, थ्री डिवाइडेड बाय फाइव। फ्रॉम द रिमेनिंग थ्री डिवाइडेड बाय फाइव गिवन वन डिवाइडेड बाय फाइव टू अनादर फ्रेंड। जो हमारा रिमेनिंग बच गया है कितना बच गया, अभी थ्री डिवाइडेड बाय फाइव हमारा रिमेनिंग बच गया है, क्योंकि वन फ्रेंड को हमने कितने दिए है, फाइव में से टू दे दिए। वन फ्रेंड को हमने फाइव में से टू दिए तो हमारे पास अभी चॉकलेट कितने बच गए, थ्री बच गए। अभी थ्री में से वन चॉकलेट और दूसरे फ्रेंड को देंगे तो क्या होगा, कितने बचेंगे फिर, टू बचेंगे। थ्री डिवाइडेड बाय फाइव है उसमें से हम माइनस करेंगे वन डिवाइडेड बाय फाइव, डिनोमेटर में फाइव आएगा, थ्री माइनस वन करेंगे तो क्या आ जाएगा, टू डिवाइडेड बाय फाइव। मतलब अभी हमारे पास चॉकलेट कितना बच गया है, टू डिवाइडेड बाय फाइव। मतलब हमारे पास फाइव पीस थे चॉकलेट के पीसेस थे, उसमें से हमने क्या किए है, एक फ्रेंड को टू दिया है और एक फ्रेंड को वन दिया है तो हमारे पास कितने बचेंगे, टू। तो यहाँ पे हमने फाइव लिखा है क्योंकि टोटल नंबर्स ऑफ कितने पार्ट्स है, फाइव पार्ट्स है। सो दिस इज मैथमेटिक लैब एक्टिविटी। नाउ लुक एट योर एग्जाम्पल, फोर डिवाइडेड बाय एट माइनस टू डिवाइडेड बाय एट। अभी दोनों का डिनोमेटर सेम है तो डिनोमेटर में एट ही आ जाएगा क्योंकि दोनों का डिनोमेटर क्या है, एट है। अभी फोर में से हम क्या करेंगे, टू को माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, टू। कितना बचेगा, टू। फोर में से टू गया कितना बच गया, टू। जैसे हम एडिशन में क्या करते हैं, करते थे कि डिनोमेटर में एज इट इज लिख लेते थे और न्यूमरेटर हम माइनस करते थे, सॉरी ऐड करते थे, वैसे ही सेम हमें डिनोमेटर हम एज इट इज लिख देंगे, जो भी है दोनों का सेम है, एट है, सिर्फ हम न्यूमरेटर में क्या करेंगे, सब्ट्रैक्शन करेंगे। एग्जांपल नंबर टू, थ्री डिवाइडेड बाय सिक्स टू डिवाइडेड बाय सिक्स। नाउ थ्री माइनस टू, थ्री माइनस टू दोनों का डिनोमेटर सेम है, सिक्स है, सो थ्री में से टू जाएगा तो कितना बचेगा, वन। सो आंसर कितना आ गया है, वन डिवाइडेड बाय सिक्स। देन सेवन डिवाइडेड बाय टेन है और थ्री डिवाइडेड बाय टेन है, दोनों का डिनोमेटर सेम है तो टेन लिख दिया। अभी क्या करेंगे हम, सेवन में से थ्री को माइनस करेंगे, सेवन में से थ्री माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, फोर। सो हमारा आंसर कितना आ गया, फोर डिवाइडेड बाय टेन। नाउ फोर्थ नंबर, फाइव डिवाइडेड बाय सेवन माइनस टू डिवाइडेड बाय सेवन, दोनों का डिनोमेटर सेम है, सेवन लिखते हैं, यहाँ पे क्या आएगा, फाइव आएगा, यहाँ पे टू आएगा। फाइव में से टू गया कितना बच गया, थ्री, और डिनोमेटर में कितना है, सेवन है, तो आंसर कितना आ गया है, थ्री डिवाइडेड बाय सेवन। आंसर क्या आ गया, थ्री डिवाइडेड बाय सेवन। सो दिस इज एग्जाम्पल। नाउ लुक एट योर एक्सरसाइज 8.10। 8.10 में जो क्वेश्चन नंबर ए है ये आपको कहाँ लिखना है, आपके टेक्स्ट बुक में ही सॉल्व करना है। क्वेश्चन नंबर बी आपको नोटबुक में लिखना है, कहाँ लिखना है, नोटबुक में। सो नाउ लुक एट हियर, फाइव डिवाइडेड बाय नाइन माइनस टू डिवाइडेड बाय नाइन है। अभी दोनों का डिनोमेटर नाइन है, नाइन लिखा है, फाइव ऑलरेडी लिखा है तो यहाँ पे क्या आएगा, टू आएगा। फाइव में से टू गया कितना बच गया, थ्री। सो हमारा आंसर कितना आ गया, थ्री डिवाइडेड बाय नाइन। देन एग्जांपल नंबर वन और टू सेम है तो ये आपके लिए होमवर्क है। ओके, एग्जांपल नंबर टू होमवर्क है, थ्री डिवाइडेड बाय सेवन टू डिवाइडेड बाय सेवन है, दोनों का डिनोमेटर सेवन है, सेवन लिख दिया, यहाँ पे टू आ गया, यहाँ पे क्या आएगा, थ्री। सो थ्री माइनस टू वन, आंसर कितना आ गया, वन डिवाइडेड बाय सेवन। ये भी सेम है तो ये आपको फोर्थ नंबर का होमवर्क है। देन फिफ्थ नंबर, सिक्स डिवाइडेड बाय एट है माइनस टू डिवाइडेड बाय एट है, दोनों का डिनोमेटर सेम है, एट आ गया,
यहाँ पे क्या आएगा, 6 आएगा, यहाँ पे 2 आएगा, 6 में से 2 गया, कितना बच गया, 4। आंसर कितना आ गया, 4/8। ये भी सेम है 5 से, तो 6 नंबर का आपको क्या है, होमवर्क है। देन 7 नंबर में क्या है, 7/10 है, 2/10 है, ठीक है। ये भी सेम ही है, इसी की तरह यहाँ पे क्या आएगा, 7 आएगा, यहाँ पे 2 आएगा, और डिनोमिनेटर में कितना आएगा, 10 आएगा। अभी 7 में से 2 गया, कितना बच गया, 5, और यहाँ पे क्या आएगा, 10 आएगा। तो इसका आंसर क्या आ गया, 5/10। ये 7 की तरह 8 नंबर है, तो 8 नंबर आपके लिए होमवर्क है। देन 9 नंबर, 8/11 है, 3/11 है, दोनों का डिनोमिनेटर सेम है, तो डिनोमिनेटर में क्या आएगा, 11 आएगा, यहाँ पे 8 आएगा, यहाँ पे 3 आएगा, 8 में से 3 गया, कितना बच गया, 5, और इसमें क्या आ गया, 11। तो आंसर कितना आ गया, 5/11। देन 10 नंबर, 10 नंबर भी सेम है, तो ये आपके लिए होमवर्क है। ओके, नाउ 11 नंबर, 9/12, 5/12 है, यहाँ पे डिनोमिनेटर 12 लिखा है, यहाँ पे आएगा 9, और यहाँ पे आएगा 5, 9 में से 5 गया, कितना बच गया, 4, और डिनोमिनेटर में कितना आएगा, 12। नाउ लुक एट एग्जांपल नंबर 12, 8/15, 1/15 है, दोनों का डिनोमिनेटर सेम है, तो यहाँ पे हम 15 लिख देंगे, यहाँ पे क्या है, 8 है, और यहाँ पे 1 है, तो 8-1 कितना होगा, 7, और इसका आंसर 15। सो 12 का आंसर कितना आ गया, 7/15। क्वेश्चन नंबर ए में से आपको 2, 4, 6, 8 और 10, ये क्या है, आपको होमवर्क है। नाउ लुक एट हियर क्वेश्चन नंबर बी, सब्ट्रैक्शन। ओके, ये हम क्या करेंगे, नोटबुक में सॉल्व करेंगे, ये आपको भी क्या करना है, आपके नोटबुक में ही सॉल्व करना है क्वेश्चन नंबर बी। क्वेश्चन नंबर बी का फर्स्ट क्या है, 5/6 -2/6, 5/6, 2/6, सो दोनों का डिनोमिनेटर सेम है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे 6 लिख देंगे, यहाँ पे क्या करेंगे, 5-2 करेंगे, 5-2 कितना होगा, 3 6, इसका आंसर कितना आ गया, 3/6। देन सेकंड नंबर में क्या है, 9/10 -5/10। सो देखो यहाँ पे हम क्या करेंगे, दोनों का डिनोमिनेटर सेम है, तो हमने 10 लिख दिया, यहाँ पे 9-5 कितना होगा, 9-5 कितना होगा, 4/10। तो आंसर कितना आ गया, 4/10, दिस इज 2 नंबर। नाउ एग्जाम्पल नंबर थ्री में क्या है, 7/8 -1/8। अभी यहाँ पे भी सेम, दोनों का डिनोमिनेटर क्या है, 8 है, तो 8 लिख देंगे, यहाँ पे 7-1 कर देंगे, 7 में से 1 गया, कितना बच गया, 6/8 हमारा आंसर आ गया, कितना आ गया, 6/8। नाउ फोर्थ नंबर में क्या है, 7/10 -3/10 है, ठीक है। अब इस दोनों का डिनोमिनेटर सेम है, तो डिनोमिनेटर में हम 10 लिख देंगे, और यहाँ पे 7-3 लिख देंगे, 7-3 कितना होगा, 7-3, 5, 5/10, हमारा आंसर कितना आ गया, 5/10। देन एग्जाम्पल नंबर फाइव क्या है, 7/30 -3/30, दोनों का डिनोमिनेटर सेम है, तो डिनोमिनेटर में हम 30 लिख देंगे, और यहाँ पे 7-3,
सेवन माइनस थ्री कितना होगा, सेवन माइनस थ्री फोर, फोर डिवाइडेड बाय थर्टी हमारा आंसर आ गया। देन सिक्स नंबर, सिक्स नंबर में क्या है एग्जांपल, फाइव डिवाइडेड बाय नाइन माइनस थ्री डिवाइडेड बाय नाइन भी, यहाँ पे भी दोनों का डिनोमेटर सेम है तो डिनोमेटर में हम नाइन लिख देंगे और यहाँ पे फाइव माइनस थ्री लिख देंगे। फाइव माइनस थ्री कितना होता है, टू डिवाइडेड बाय नाइन, आंसर क्या हमारा टू डिवाइडेड बाय नाइन, दिस इज एग्जांपल नंबर सिक्स। सेवन में क्या है, नाइन डिवाइडेड बाय टेन माइनस वन डिवाइडेड बाय टेन, अभी यहाँ पे भी दोनों का डिनोमेटर सेम है तो यहाँ पे हम टेन लिख देंगे और यहाँ पे नाइन माइनस वन, नाइन में से वन गया कितना बच गया है एट, एट डिवाइडेड बाय टेन हमारा आंसर आ गया। देन एग्जांपल नंबर एट, एग्जांपल नंबर एट में क्या है, नाइन डिवाइडेड बाय नाइन माइनस एट डिवाइडेड बाय नाइन, अभी देखो दोनों का डिनोमेटर सेम है, नाइन लिख दिया और यहाँ पे नाइन माइनस एट और इसका आंसर कितना आ गया है वन डिवाइडेड बाय नाइन, नाइन में से एट गया कितना बच गया वन डिवाइडेड बाय नाइन। देन एग्जांपल नंबर नाइन, एग्जांपल नंबर नाइन में क्या है, थ्री डिवाइडेड बाय फोर माइनस वन डिवाइडेड बाय फोर, इस दोनों का डिनोमेटर सेम है तो हम डिनोमेटर में फोर लिख देंगे और यहाँ पे थ्री माइनस वन कर देंगे, थ्री माइनस वन कितना होगा टू डिवाइडेड बाय फोर हमारा आंसर आ गया। नाउ एग्जांपल नंबर टेन, एग्जांपल नंबर टेन क्या है, थ्री सेवन डिवाइडेड बाय एट माइनस वन डिवाइडेड बाय एट, अभी दोनों का डिनोमेटर सेम है, डिनोमेटर में एक एट लिख देंगे और यहाँ पे सेवन माइनस वन, सेवन माइनस वन कितना होगा सिक्स डिवाइडेड बाय एट, आंसर कितना आ गया सिक्स डिवाइडेड बाय एट। देन एग्जांपल नंबर एलेवन, एलेवन क्या है, थ्री डिवाइडेड बाय फाइव माइनस टू डिवाइडेड बाय फाइव, अभी दोनों का डिनोमेटर सेम है, डिनोमेटर में फाइव लिख देंगे और यहाँ पे थ्री माइनस टू, आंसर कितना आ जाएगा टू डिवाइडेड सॉरी वन डिवाइडेड बाय फाइव, थ्री में से टू गया तो वन बच गया तो इसका आंसर कितना आता है वन डिवाइडेड बाय फाइव। देन एग्जांपल नंबर ट्वेल्व, एग्जांपल नंबर ट्वेल्व में क्या है, फाइव डिवाइडेड बाय सिक्स माइनस टू डिवाइडेड बाय सिक्स, दोनों का डिनोमेटर सेम है तो डिनोमेटर में सिक्स लिख देंगे और यहाँ पे फाइव माइनस टू कर देंगे, फाइव माइनस टू कितना होगा थ्री डिवाइडेड बाय सिक्स, ट्वेल्व का आंसर कहता है थ्री डिवाइडेड बाय सिक्स। देन थर्टीन, थर्टीन में क्या है, थ्री डिवाइडेड बाय फोर माइनस टू डिवाइडेड बाय फोर, दोनों का डिनोमेटर सेम है तो डिनोमेटर में फोर लिख देंगे, यहाँ पे थ्री माइनस टू, थ्री माइनस टू कितना होगा वन डिवाइडेड बाय फोर। देन एग्जांपल नंबर फोर्टीन, एग्जांपल नंबर फोर्टीन में क्या है, फोर डिवाइडेड बाय फाइव माइनस टू डिवाइडेड बाय फाइव, दोनों का डिनोमेटर सेम है तो डिनोमेटर में फाइव लिख देंगे, यहाँ पे फोर माइनस टू कर देंगे तो आंसर कितना आएगा टू डिवाइडेड बाय फाइव, फोर्टीन का आंसर क्या आ गया टू डिवाइडेड बाय फाइव। देन फिफ्टीन, फिफ्टीन में क्या है, फाइव डिवाइडेड बाय सेवन माइनस टू डिवाइडेड बाय सेवन, भी दोनों का डिनोमेटर सेम है, डिनोमेटर में सेवन लिख देंगे और यहाँ फाइव माइनस टू, फाइव माइनस टू कितना होगा थ्री डिवाइडेड बाय सेवन, हमारा आंसर फिफ्टीन का आ गया थ्री डिवाइडेड बाय सेवन। देन एग्जांपल नंबर सिक्सटीन, सेवन डिवाइडेड बाय सेवन माइनस सिक्स डिवाइडेड बाय सेवन, तो अभी हम क्या करेंगे डिनोमेटर में सेवन है सेवन लिख देंगे और यहाँ पे सेवन माइनस सिक्स कर देंगे, सेवन माइनस सिक्स कितना होता है वन डिवाइडेड बाय सिक्स,
So this is example number 16. Now example number 17 to 24. This is the homework for you. 17 से लेकर 24 तक का ये क्या है, आपको होमवर्क करना है, ये आपको खुद को सॉल्व करना है. सो दिस इज आवर एक्सरसाइज 8.10. होमवर्क क्या है, एग्जांपल नंबर क्वेश्चन नंबर ए में 2, 4, 6, 8, 10 ये होमवर्क है, और क्वेश्चन नंबर बी में 17 से लेकर 24 तक ये आपको होमवर्क है. So I hope all of you nicely understood our today's topic, story sum, ounce fraction. These you will be seeing in our next period. So thank you and have a nice day.